समाजवादी पार्टी के नेता से कुछ ठगा हुआ महसूस तो नहीं कर रहे हैं राहुल जी नहीं लड़ रहे हैं यहाँ से चुनाव, तो ये क्या हो गया? बिल्कुल नहीं। देखिए, ऐसा है कि जो यहाँ की वर्तमान की सांसद है और उनकी पहचान सिर्फ इतनी है कि एक बार वो राहुल गांधी जी से हार करके और एक बार राहुल गांधी जी को हरा करके, उसके बाद ये पहचान कम लगती है आपको? राहुल गांधी जैसा कांग्रेस का सबसे बड़ा नेता अगर उसे कोई हरा दे, ये पहचान अभिषेक जी अखिलेश जी, ये पहचान उनकी धीमे धीमे खत्म हो रही है और 4 जून के बाद एकदम समाप्त हो जाएगी। और अब की बार जो जनता जो आकलन कर रही है वो इनके 10 साल के कामों का आकलन कर रही है। पिछले 10 साल से जिन्होंने जनता को सिर्फ जुमला देने का काम किया, अब जनता उसका आकलन कर रही है। स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, महंगाई की बात कर रही है। देखिए, इंडिया गठबंधन तुष्टीकरण की राजनीति नहीं करती। अगर यहाँ पे आप देख रहे होंगे, अमेठी अभी आप चल करके आ रहे होंगे, आपने अमेठी में जितने भी विकास के काम देखे होंगे वो सब कांग्रेस रेज्यूम के काम है और उसमें कोई ऐसा पक्षपात नहीं किया कि अगर एसजीपीजीआई बनाया, जिसके जमाने में कोई काम नहीं हुआ, ये कह रहे हैं बीजेपी के समय। महंगाई बेरोजगारी पे, महंगाई बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है, बहुत बड़ा मुद्दा है ये। महंगाई की बात नहीं कर रहे, भ्रष्टाचार की बात नहीं कर रहे। आज अमेठी में जो कुछ हुआ गांधी परिवार ने क्या किसी ने कुछ नहीं किया? अरे धक्का मुक्की मत। नहीं, राहुल गांधी ने बहुत काम किया था। ऐसा ना कि ये सरकार जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही है ये जुमलेबाजी से आई थी और अपने फेक गारंटी से जाने वाली है। और जिस तरीके से ये भारतीय जनता पार्टी के लोग कह रहे हैं 4, मतलब आपको क्या लगता है, एक मिनट सर, आप बार जब आप दोनों लोग कह रहे हैं कांग्रेस भी समाजवादी पार्टी की जुमलेबाजी से बीजेपी जीत रही है, तो आपको ये नहीं लगता कि जनता के विवेक पर सवाल खड़े कर रहे हैं? जो कहना चाह रहा हूं मैं, ये कहना चाह रहा हूं कि आज भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आवाज आ रही है 400 पार, लेकिन हकीकत तो ये है कि जनता की तरफ से वो आज जो आवाज आ रही है अखिलेश जी, वो 400 हार की आ रही है। अगर 400 पार या 400 हार? 400 पार या 400 हार? 400